दमे के लिए, बलगमी खांसी के लिए काली मिर्च को पीसकर शहद के साथ मिलाकर चटाने से दमा ठीक होता है, सांस का मसला सही हो जाता है, बलगमी खांसी से निजात मिलती है। अगर इसी काली मिर्च को बारीक पीसकर शहद के साथ मरीज़ को चटाई जाए दिन में 2-3 दफ़ा, बलगमी खांसी जो है वो जान छोड़ जाती है और सांस का मसला बेहतर होता है, फेफड़ों को फ़ायदा देती है, दमे से निजात मिलती है।